यह सिर्फ एक वोल्केनो इरप्शन नहीं है, यह हो सकता है पूरे अफ्रीका के फ्यूचर का वार्निंग सिग्नल। सवाल यह है, क्या अफ्रीका धीरे धीरे दो हिस्सों में टूट रहा है? इथियोपिया के अफर रीजन में रिसेंट वोल्केनिक एक्टिविटी ने साइंटिस्ट को अलर्ट कर दिया है। यह जगह अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के सबसे सेंसिटिव जोन में से एक है, जहाँ 3 टेक्टोनिक प्लेट्स अलग अलग डायरेक्शन में मूव कर रही है। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि यहाँ जमीन धीरे धीरे क्रैक हो रही है और इसी प्रोसेस को कहते हैं कॉन्टिनेंटल रिफ्टिंग। यह प्रोसेस स्लो है लेकिन पावरफुल। अगर यह मोमेंट कंटिन्यू होती रही तो फ्यूचर में अफ्रीका का एक हिस्सा अलग होकर नया ओशियन बेसिन बना सकता है। यह प्रोसेस लाखों साल लेता है, लेकिन साइन आज ही दिख रहा है। इथियोपिया का वोल्केनो सिर्फ लावा नहीं उगल रहा, यह हमें याद दिला रहा है कि अर्थ अभी भी जिंदा है और बदल रही है। सवाल यह नहीं कि अफ्रीका स्प्लिट होगा या नहीं, सवाल यह है हम इस चेंज को समझ पा रहे हैं या नहीं।